डिवाइन का गए सी मन क्योंकि उत्थे ना सेंटा क्लॉज लगे होया सी आपां ने फोटो खिंची और आपां आ गए तो हुण आपां घरे जा रहे हैं और पता लग गया तो बहुत ठंडी हो रही है बहुत ही ज़्यादा बहुत ठंडी हो रही है और आपां दा जो जैकेट हैगा है ना विंटर नूं पाउण दे लिए वो भी सवेरे कर सकते क्योंकि वो पता नहीं कितने कबर्ड से ऊपर पे होया है तो इसलिए आपां हुण इदा ही आना पाया बट डोंट वरी आपां ने फुल स्लीव्स पाया सी पाया है हाँ स्लीव्स पाया है और आ देखो रात आपां एक्चुअली निकले सी नहीं आपां अब हुण 9:32 ਨੂੰ निकले सी इत्थे पता हुण पता नहीं टाइम की हो जाएगा और देखो पर फिर भी सारी जगह खुलियाँ और देखो सारी जगह खुलियाँ मैं बहुत व्हीकल हो रही है इसलिए मैं ज़्यादा दूर नहीं पाऊँगी चांसेस है कि फ़ोन गिर जाए तो इधर ही देखो हमेशा